अल्लाह रबुलजत ने हर इंसान के साथ एक अखलाकी फितरत भी जोड़ रखी है जिसका नाता उसकी रूह के साथ है वो प्यारी शह है वो वो शय है जिसका नाता अल्लाह रबुलजत की जात के साथ है मगर वो हमारे बदन में रहते हुए खौफ जदा है वो फितरत उस फितरत को हम जीने नहीं देते उस फितरत को हम ताकतवर नहीं करते उस फितरत की हम हौसला अफजाई नहीं करते उस फितरत को हम पनपने नहीं देते उस फितरत को हम पलने नहीं देते वो फितरत क्या है वो फितरत हुक्म के ताबे है जो जबली फितरत है हमारे अंदर पाई जाने वाली हैवानी फितरत वो हमारी ख्वाहिश के ताबे है और जो अखलाकी फितरत है वो हुक्म खुदावंद के ताबे है जो खुदा कहता है वो उस किताबे है जो कुरान कहता है वो उस किताबे है जो वही कहता है वो उस किताबे है जो ताजदार का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं वो उस किताबे है, लेकिन हम उसको अपने अंदर दबा के रखते हैं और किस शह की सपोर्ट करते हैं उस फितरत की जो हमारी ख्वाहिशात पूरी करे उस फितरत की जो हमारे अंदर बुराई के जज्बात पूरे करे उस फितरत की तायद करते हैं जो हमें बुराई के जरिए अपनी जाति ख्वाहिशात और वेस्टर्न इंटरेस्ट को पूरा करने पर आमादा करते हैं। जिस तरह इस अच्छी और बुरी फितरत की जंग एक इंसान के बदन में बपा है इसी तरह इन्हीं दो फितरतों के परवरदा लोगों की जंग माशरे में भी बपा है कि जो उस, उस अखलाकी फितरत के नुमाइंदा है कि जिनकी जिंदगी हुक्म खुदा से चलती है जिनकी जिंदगी मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चलती है वो वही करते हैं जो खुदा और मुस्तफ़ा कहते हैं वो वही करते हैं जो सही है वो अपने अंदर उस उसवानी फितरत को पनपने नहीं देते वो उस अखलाकी फितरत को पनपने देते हैं और उसी अखलाकी फितरत के नुमाइंदा बनकर माशरे में उसी अखलाक दर्स को आम करते फिरते हैं